मैं हूँ बुडिकॉट Z.5 रेस्प्यूल। मेरे अंदर बुडेसोनाइड होता है जो फेफड़ों की सूजन को कम करता है। मैं अस्थमा, वीजिंग और सांस फूलने की समस्या को कंट्रोल करने में मदद करता हूँ। जब मैं आपके फेफड़ों में पहुंचता हूं तो सांस की नलियों की सूजन और जलन को कम करना शुरू कर देता हूं। मैं अंदर की स्वेलिंग को शांत करता हूं जिससे हवा आसानी से अंदर बाहर जा सके। मुझे डॉक्टर की सलाह अनुसार नेबुलाइजर से लिया जाता है, खासकर जब सांस फूलना, वीजिंग या बार बार खांसी हो। मुझे इस्तेमाल करने के लिए रेस्प्यूल खोलकर नेबुलाइज चेंबर में डालो और धीरे धीरे पूरी दवा इनहेल करो। लेकिन ध्यान रहे, इस्तेमाल के बाद मुंह साफ पानी से जरूर धोना ताकि फंगल इन्फेक्शन या गले में इरिटेशन न हो। कभी कभी आवाज बैठना, गले में खराश, खांसी या मुंह में सफेद दाग जैसे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। इनसे बचने के लिए हर यूज के बाद गार्गल करो और नेबुलाइजर साफ रखो।